ये है सफारी डाइकॉर स्ट्रोम, सफारी स्ट्रोम। इसमें क्या हुआ कि टर्बो फेल होने के बाद ये टर्बो अभी नया डाला गया है, नया टर्बो है। टर्बो फेल होने के बाद गाड़ी काफ़ी रेज होने की वजह से बंद पड़ गई। तो अभी हमने टर्बो चेंज किया है। चेंज करने के बाद अभी जो है इसका चेम्बर खोल के देखे तो इसमें चेम्बर खोल दिया है और एक प्लेट है वो भी खुल जाएगी। इसका चेम्बर खुला हुआ है, बता दूँ। ये है चेम्बर, इसके अंदर जो चमक रहा है ना मेटल, ये सारे हैं बेरिंग के टुकड़े, मेन बेरिंग, कनेक्टिंग बेरिंग के टुकड़े जो घस चुके हैं। ठीक है, ये सब यही है। खोल के देखेंगे कि क्या निकलता है इसमें। क्रैंक का कोई फॉल्ट निकलता है या क्रैंक घस गया है, क्या हुआ है। अभी इतना डैमेज हो गया, इसका मतलब क्रैंक पे कुछ ना कुछ तो निकला होगा मेटल। देखेंगे अभी खोलने के बाद, फिर से आगे का बताएंगे।